अगर आपको बार बार सर्दी खांसी जुकाम की समस्या हो रही है या फिर साइनस इन्फेक्शन हो गया है तो आज से आपको इस पानी को पीने के लिए ट्राई करना चाहिए। आपको 1.5 लीटर पानी में 6-7 लौंग, 10-15 पत्तियां तुलसी की, अगर आपको लेमन ग्रास मिल जाए तो 1-2 पत्ती लेमन ग्रास और 1/4 चम्मच अजवाइन, इन सभी चीज़ों को डालकर आपको पानी उबाल लेना है। उबालने के बाद छान कर रख लीजिए। जब आपको पीना हो तो हल्का सा गुनगुना करके इस पानी को पीते रहें। अगर इस पानी को आप लगातार पीते रहेंगे तो आपको इन सभी समस्याओं से छुटकारा मिल जाएगा, फिर आपको ये परेशानियां कभी नहीं होंगी। और ऐसी जानकारियों से जुड़े रहने के लिए चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें।